साहब, डॉक्टर साहब। आइए बैठिए। क्या दिक्कत है? दिक्कत यही है बड़ा, मुझे बहुत जोर खांसी आ रहा है। हाँ। और शरीर चलने में फिरने में मतलब कहीं जा रहा हूँ मतलब कमजोरी सा हो रहा है, पूरा देह कांपने लगता है। हाँ। हाँ। कैसे मतलब दवा कराए थे? दवा कराया हूँ कि दवा में मतलब सूट नहीं कर रहा है वो दवा। हाँ। हाँ, अब बड़ा ज्यादा मतलब खांसी आ रहा है और मतलब चलने फिरने में पसीना से न छूट रहा होगा। हाँ, ऐसे हो जाता है, सांस फूलता है, तेरे ऊपर हो रहा है सांस। हाँ। अपना कपड़ा उठाइए थोड़ा। हाँ, पसीना तो छूटा हुआ है। काम क्या करते हैं? अभी काम नहीं कर रहा हूँ, तबीयत खराब है तो इसलिए मतलब घर पे रूम पे बैठा हूँ, काम नहीं करने जा रहा हूँ। हाँ। तो मतलब खांसी आ रहा है, चक्कर आ रहा है और सांस फूल रहा है। हाँ। हाँ, तो दवा ले लीजिए, इंजेक्शन ले लीजिए। हाँ। हाँ, तो उसमें सही हो जाएगा। और कुछ नहीं ना दिक्कत है? और कुछ नहीं दिक्कत है, दिक्कत तो यही है मतलब चलने फिरने में मतलब कहीं आ रहा जा रहा हूँ तो दिक्कत हो रहा है। और कहीं तो रहता हूँ तो एकदम खांसी आता है वो। हाँ। चलिए ठीक है तब। मतलब पैर और में नहीं ना दर्द होता है? हाथ पैर? नहीं, पैर और में दर्द नहीं है फिलहाल में, यही दिक्कत है मतलब चलने फिरने में यही कुछ जो है वो है। ये भी ताकत का है, ये भी ताकत का है। मतलब ये दवा शाम को खाइएगा, ये 2 टाइम पीजिएगा, सुबह शाम। ठीक है। हाँ, ये तो सर दर्द होता है। हाँ, ये खांसी का इंजेक्शन एक ले लीजिए। ठीक। लीजिए। उठ जाइए। मतलब ये दवा से मतलब सही हो जाएगा ना? हाँ, सही हो जाएगा। चलो ठीक है, तो ठीक है, चल रहा हूँ। ठीक है। ठीक है।